अगर शेयर बाजार में अगर आप अभी तक घुसे हुए नहीं है, इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, तो आप मनाइए कि मार्केट क्रैश हो, आप ये ताकि आप उस मार्केट में घुसे आप, क्योंकि ये सबसे बड़ा वही है कि आप हिस्ट्री में सबसे पहले यही सीखिए कि स्टीपर द फॉल ग्रेटर द राइज। तो अगर यू आर नॉट इन्वेस्टेड सो फार, देन यू प्रे दैट मार्केट शुड फॉल एंड यू एंटर द मार्केट। सो दैट इज, और अगर आप इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं ऑलरेडी, तब आपको वॉलेटिलिटी इज योर फ्रेंड। आपको भी वही फॉर्मूला याद रखने का है कि जितना गिरेगा उतनी तेजी से वो वापस ऊपर जाने वाला है, हिस्ट्री ने ये बताया। तो वो उसकी चिंता नहीं करनी है, मार्केट गिरेगा इस बारे में अपनी जिंदगी खराब मत कीजिए।